أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. سورة مائدة کی چند آیات ہیں جو آج پڑھی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں شراب اور جوئے کی حرمت اور اس کی برائی کو بیان فرمایا ہے، اور اس کے نقصانات واضح فرمائے ہیں. شراب اور جوئے سے کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ حالانکہ شراب عربوں کے یہاں عام تھی، جو قرآن کے مخاطب ہیں، جن میں رسول اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے، اس قوم میں شراب بہت محبوب اور پسندیدہ تھی. پرانی پرانی شراب رکھتے تھے وہ، اور اشعار میں ان کے اس کا ذکر ملتا ہے، اس کی تعریف ملتی ہے. خمریات کا پورا ایک خزانہ ہے اشعار میں، کتابوں میں جو جمع کیا گیا ہے. تو اس کو چھڑانا بہت مشکل کام تھا. اسلام تو حکمت کا راستہ اختیار فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالی حکیم ہے، علیم ہے. حکمت اور علم اللہ تبارک و تعالی کی صفات میں سے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کو طاقتور بنایا، اور جب رج بس گیا ایمان تو مکہ میں حرمت نہیں ہوئی شراب کی، بلکہ مدینے میں جا کر حرمت ہوئی، اور ایمان کی صفات پیدا ہو جانے کے بعد پھر کیسے حرام کیا گیا شراب کو؟ سب سے پہلے قرآن مجید میں ایک اشارہ ہوا، سمجھنے والے سمجھ گئے، نہیں سمجھنے والے نہیں سمجھے. ویسے تو عرب لوگ بہت سمجھدار تھے، عربی زبان کے وہ ماہر اور شناس تھے، تو سمجھ گئے اکثر لوگ. قرآن شریف نے فرمایا، وَمِن ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا، کہ کھجور اور انگور کے بعض پھلوں سے تم نشہ بناتے ہو اور اچھا رزق بناتے ہو. اچھا رزق کیا؟ جو نبیذ بنا لی، شربت بنا لی اور کھا لیا، اس کو اپنے ناشتے میں استعمال کر لیا، یہ اچھا رزق ہے. تو شراب بناتے ہو اور اچھا رزق بناتے ہو انگور سے اور کھجور سے، تو اس کا مطلب شراب اچھا رزق نہیں ہے، اور کہہ کر کے. تو جب اور کہا جائے گا تو یہ دوسری چیز ہے، یہ دوسری چیز ہے. شراب بناتے ہو اور اچھا رزق بناتے ہو، تو لوگوں نے سمجھ لیا کہ ہاں، یہ شراب اچھا رزق نہیں ہے. اچھا رزق جو دوسری چیز استعمال ہے اس کے، جو ہم دوسری طریقے سے پھلوں کا استعمال کرتے ہیں، وہ اچھا رزق ہے. پھر دوسرے نمبر پر قرآن مجید میں ایک آیت نازل ہوئی جو سورہ بقرہ میں ہے، یسألونک عن الخمر والمیسر، کہ
वो आपसे पूछते हैं शराब और जुए के बारे में, अभी हराम नहीं हुई लेकिन अब और साफ उसके नुकसान की तरफ इशारा हो गया कि लोग शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, कुल आप कह दीजिए फीहिमा इस्मुन कबीर कि इसमें गुनाह, क्योंकि गुनाह पर आमादा करते हैं ये दोनों चीजें, गुनाह करवाती हैं इंसान से। फीहिमा इस्मुन कबीर व मुनाफिउ लिन्नास, और इसमें लोगों के लिए कुछ फायदे भी हैं, शराब से लोगों को फायदा महसूस होता है, आरजी तौर पर गम गलत हो गया और सुरूर मिल गया, कैफ मिल गया, तो कुरान मजीद ने कहा कि लोग समझते हैं, लेकिन पहले क्या कहा उसमें गुना है और फीहिमा इस्मुन कबीर और मुनाफिउ लिन्नास, फिर आगे ये भी कहा वह इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा, गुना ज्यादा बड़ा हुआ है नफा से। तो अब और वाजे हो गया कि हाँ जिस चीज में फायदा हो थोड़ा लेकिन नुकसान ज्यादा हो, तो क्योंकि एक कायदा है हिकमत की बात है, अकल की बात है कि जल्ब मनफात से ज्यादा दफ़ मजरत औला है, मतलब क्या हुआ नफा उठाने से ज्यादा फिक्र इस बात की करना चाहिए कि नुकसान को दूर करो, नुकसान नफा मिले या ना मिले लेकिन नुकसान ना मिलना चाहिए, नफा हासिल होने से ज्यादा फिक्र इस बात की होना चाहिए कि नुकसान दफा करो, दफ़ मजरत औला है और फिर मजरत इसमें ज्यादा है। फिर तीसरे नंबर पर अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नाजिल फरमाई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाता वअन्तुम सुकारा हत्ता तअलमू, वो कल गुजर चुकी आयत, ए ईमान वालो नमाज के करीब ना आना जब तुम नशे की हालत में हो, यहाँ तक कि होश व हवास तुम्हें पूरा आ जाए और क्या पढ़ रहे हो ये मालूम हो जाए तुम्हें, तो अब तो पाबंदी हो गई, अब नमाज तो पढ़ना ही है, और कहा कि जब नशे में हो तो नमाज में ना आना, तो अब धीरे धीरे हुरमत की तरफ कुरान मजीद कदम उठाया। फिर चौथे नंबर पर यह आयत नाजिल हो गई सूरह मायदा की, उसमें फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलिश शैतान, ईमान वालों बेशक शराब और जुआ और बुत और पांसे जो तीर के जरिए से ये काल निकालते हैं, ये सब गंदी चीजें हैं, मिन अमली शैतान, शैतान के अमाल में से है। शराब और जुए की मजम्मत और बुराई और खबासत कितने तरीकों से इसमें ताकीद के साथ बयान की गई है कि समझने वाले समझ सकते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू से खिताब है कि अगर ईमान वाले हो तो इसको मान लो, तुम तुम्हारे ईमान है अल्लाह ताला की जात पर तो ये अल्लाह का हुक्म है। फिर इसको बुतों से जोड़ दिया, शराब और जुआ और बुत शिर्क के साथ इसको जोड़ना ये आखिरी दर्जे में बुराई बयान कर, और शिर्क ये आमाल जो जाहिलियत के पासे निकालते थे उससे फाल निकालते थे कि अगर तीर में ये आ गया तो काम करेंगे नहीं तो नहीं करेंगे, ये सारी चीजें गंदी है, रिज सुन नापाक है, खबासत है, और फिर कहा शैतानी अमल है। फज तनीबू, तो तुम इन बातों से बचो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ, इनसे बचो। फिर कामयाबी को मुअल्लक कर दिया कि बचने में कामयाबी है, अगर इनमें मुब्तला रहोगे मुलव्वस रहोगे तो कामयाबी हासिल नहीं हो सकती। इन्नमा युरीदु शैतानु अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत वल बग़्ज़ा, शैतान चाहता है कि तुम्हारे दरमियान अदावत और दुश्मनी पैदा कर दे शराब और जुए के जरिए से। ये भी इसकी बुराई बयान की कि इससे दुश्मनियाँ पैदा हो जाती हैं, शराब पीने के बाद आदमी लड़ाई झगड़ा करता है, जुए में लड़ाइयाँ हो जाती हैं, और इसमें कई वाक़यात भी हैं। एक शराब की हुरमत में इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक हदीस नकल की है कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो उसके पस मंजर में कि शराब की हुरमत से पहले ये वाक़यात भी पेश आ चुके थे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो दो ऊँटनियाँ तैयार कर रखी थी, हजरत फातिमा का वलीमा करना था, उन्हें रुख्सती होना थी, उनको हजरत फातिमा से निकाह हुआ था जो,
तो दो ऊंटनियां और उस पर एक घास काट कर लाना था ताकि बेचे उसको और कुछ पैसे हासिल करें। तो वो आए, देखा उन्होंने कि इनकी ऊंटनियों का जिगर कोई चाक कर ले गया, कोहान काट ले गया जिंदा का। क्या हुआ कि ये हमजा, हमजा ने किया, उन्हीं के चचा हमजा रजी अल्लाह, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी चचा हैं, हजरत अली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई हैं। तो हुआ क्या था कि शराब पी रखी थी हजरत हमजा ने, वहीं पास ही में घर में अंसारी, अंसारी के घर में अभी हुरमत नहीं हुई थी, शराब हराम नहीं हुई थी। तो एक गाना भी गा रही थी एक औरत, उसने गाने में कहा, अला या हमजुल शुरुफ निवाई वहुन्ना मुअक्कलातुन बिल फिनाई। अरे हमजा, पिला करके गाना गा दिया। अरे हमजा, ये मोटी मोटी ऊटनियां किस काम की है, कौन इसको चाक करेगा और इसका गोश्त खिलाएगा, क्योंकि शराब के बाद कबाब तो होना ही चाहिए, वो बंधी हुई है फिना में, सहन में। तो हजरत हमजा को भी जोश आ गया, वो जिंदा ही को काट लिया और कलेजा निकाल लिया, उसका कोहन काट लिया। हजरत अली रजी अल्लाह तआला की आंखों में आंसू आ गए, मेरी ऊँटनियों का क्या हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए कि देखो हजरत क्या कर दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हजरत हमजा के वहां गए, ये क्या किया, वो तो शराब में मस्त थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी कहने लगे हजरत अली और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके हजरत हमजा, अभी बद्र से पहले का वाकया है क्योंकि हजरत हमजा बद्र में तो शहीद ही हो गए थे। तो कहने लगे, वहां तुम इल्ला अबीद हो अभी, अरे जाओ जाओ मेरे बाप के गुलामी तो हो तुम लोग, मेरा बाप तो अब्दुल मुत्तलिब है, तुम मेरे भतीजे हो, मतलब कर लिया तो कर लिया, वहां तुम इल्ला अबीद हो अभी जाओ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए कि ये जो अभी नशे में मस्त है, आ गए फिर वो। तो इससे पहले ऐसे वाकयात पेश आ चुके थे। तो कुरान मजीद ने फिर जब ये आयत नाजिल फरमाई, तो शराब इतनी जो महबूब थी, वो सहाबा इकराम ने कुरान के एक हुक्म से वो छोड़ दी, प्यास उनकी बुझ गई, जिसके जाम हाथ में था मुंह तक नहीं गया, मुंह में शराब हो चुकी थी वो उसने कुल्ली कर दी, और जो मटके रखे हुए थे पुराने पुराने वो सब उंडेल दिए। मदीने में शराब ही शराब उंडेली हुई नजर आ रही थी अल्लाह ताला के एक हुक्म से, कि शैतान चाहता है कि तुम्हारे दरमियान अदावत और बुग्ज पैदा कर दे शराब और जुए से, और तुमको अल्लाह के जिक्र से रोक दे। नमाज और रोजा कहाँ फिर मयस्सर होगा, अल्लाह ताला से तो बिल्कुल बेगाना कर देगी ये चीजें, उसी में मस्त हो जाएगा आदमी शराब और जुए में, और नमाज से रोक दे तो क्या तुम रुक रहे हो। साहबा ने सुना, रुक गए, अल्लाह रुक गए। आज हम भी कलमा पढ़ने वाले हैं, हमारे मुआशरे में देखिए ये शराब और ये जुआ किस कदर हमारे मुआशरे को खोखला कर रहा है, ये आप अंदाजा लगा सकते हैं। शराब किस किस नाम से आज आ रही है, और हमारे नौजवान उसमें मुब्तला हो रहे हैं, चाहे किसी नाम से हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुल्लु मुस्किरिन हरामुन, हर नशे वाली चीज हराम है, और मा अस्करल कसीर मिनहु फकलीलु हरामुन, अगर ज्यादा पीने से नशा आता है किसी चीज के तो थोड़ा सा पिएंगे तो भी हराम। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब चीजों को, जो भी नशे वाली चीजें हैं उनको हराम कर दिया। तो हमारे नौजवान सब इस नशे वाली मुनशियात में, और फिर नशे वाली चीजें सब उसी हुक्म में रहेंगी, अफ्यून है, भांग है, गांजा है, जितनी हीरोइन है, तो आज इनका चलन है, इन्हीं की वजह से तो कामयाब नहीं हो पा रहे मुसलमान, मुआशरा बिल्कुल करप्ट हो चुका है, बिल्कुल धुत है, वो नशे में चूर है। और फिर इसी तरीके से मैसर जो जुआ है, आजकल जुए के कितने अड्डे हो गए हैं, और जुए की कितनी शक्लें हैं, किस किस कदर, किस किस नाम से, बीसी के नाम से और फुला के नाम से और किस किस नाम से ये जुआ चल रहा है। और फिर मोबाइल में हजारों सैकड़ों ऐप ऐसे हैं जो जुआ खिला रहे हैं मोबाइल, और हमारे सारे नौजवान उसमें मस्त हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने शराब और जुए को शिर्क के साथ जोड़ा है, कि शराब और जुआ और बुत और ये सारी चीजें नापाक है, खबीस है, शैतान के अमाल में से हैं, तुम इनसे बचो अगर कामयाब होना चाहते हो। तो ये सारी चीजें तुम्हारे अंदर दुश्मनी पैदा कर देंगी, कितनी अदावतें जन्म लेती हैं और कितनी दुश्मनियां पैदा हो जाती हैं इनके जरिए से।
पूरा खानदान तबाह हो जाता है। तो नौजवान जिनको के शाहीन सिफत होना चाहिए, जिनकी नजर आला होना चाहिए, अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के जो ख्वाब देखे, वो नौजवान बस एक शौक होता है। और हम तो कहते हैं ये सिगरेट है, ये जर्दा है, तंबाकू है, ये चीजें, ये भी अगरचे हराम उलमा ने नहीं फरमाया है, लेकिन कुछ उलमा ने तो हराम कह दिया है। तो क्योंकि जो भी नशा करती हैं उसमें वो लेकर के आ गए, अगरचे हमारे हिंदुस्तान के उलमा हुरमत के कायल नहीं है, लेकिन जब कुछ उलमा हराम होने के कायल है तो मकरूह तो कम से कम हो ही गया है मकरूह। तो ये हमारे हमारे बच्चे भी इसकी आदत डाल लेते हैं शौक ही शौक में, और फिर शौक ही शौक में लत लग जाती है, फिर वो लत नहीं छूटती है। इसलिए हमें निगरानी करने की जरूरत है हमारे मुआशरे की, के नौजवान कैसे इससे दूर हों और हमारे बच्चे कैसे इससे दूर रहें, कैसे हम पाक कर सकते हैं मुआशरे को। इस सिलसिले में अकलमंद लोग आए, आगे आए और इसकी कोशिश करें कि जुए सट्टे से और जो मोबाइलों के जरिए से जो जुए हो रहे हैं और जो जो और दूसरी तरीके से जुए खेले जा रहे हैं और जो शराब और मुनशियात नशावर चीजें हैं, तो उनके उनके जरिए से हम अपने मुआशरे को उनसे कैसे दूर करें। अल्लाह तबारक व ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना।